ऐसे मासूम बर्ड जिनके पीछे के राज जानकर आप भी शौक हो जाओगे। सबसे पहले वुडन पिटो, ये बर्ड में सबसे ज्यादा टॉक्सिन रहता है और इसे भूल के भी मत छूना, क्योंकि ये बर्ड सांप से भी ज्यादा जहरीले कोरोसिन बीटल को खाती है, जिस कारण कीड़े में मौजूद बतराचोटॉक्सिन नामक जहर चिड़िया का पूरे बॉडी में फैल जाती है। लेकिन वुडन पिटो का कुछ नहीं होता है और इसे इंसान टच करने पर कुछ ही पल में जहर के कारण पहले खतरनाक बर्निंग सेंसेशन होती है, फिर शरीर को लकवा मारती है, फिर हार्ट अटैक आती है, अंतिम में इंसान का मौत। नेक्स्ट बर्ड के बारे में जानने से पहले इस वीडियो पर 100 लाइक का टारगेट है, आप लोग करा दोगे हमें पता है।